तो हमारे पास में आई है अभी महिंद्रा की बोलेरो प्लस। ये गाड़ी में दिक्कत ऐसी आ रही है कि जब कच्चा रास्ता जो आता है तो उसमें गाड़ी कोई भी एक्सीडेंट खींचती है और गाड़ी पटक रही है। गाड़ी का सस्पेंशन में भी नॉइज है। तो गाड़ी का भी हम रेटिंग चेक करेंगे। 3,05,153 किलोमीटर चला है टोटल। तो अभी हम गाड़ी का उतारेंगे सस्पेंशन और दिखाएंगे आपको कितनी बुशिंग खराब हुई है। और गाड़ी में टायर दबाने की प्रॉब्लम है, करीबन आधे से ज़्यादा टायर दबा रही है गाड़ी। तो अभी हम खोलेंगे इसका सस्पेंशन, ठीक है। तो अभी हमारा खुल गया है सस्पेंशन। इसका अपर आर्म खुल गई है, रही अपर आर्म दोनों भी, और लोअर आर्म अभी निकालना चालू है। और ये रहा इसका बैलेंस रॉड, अपना टेंशन रॉड। इसके बूस्ट फूट गए, ये ऐसे फूट गए इसके बूस्ट, और पिन भी कट गई इसके अंदर की। तो अभी हम इसमें बूस्ट और पिन नया डालेंगे इसके अंदर। और स्टेबलाइजर भी खराब हो गए हैं दोनों भी, तो पूरा ढीले हो गए स्टेबलाइजर, और इसके बूस्ट भी फूट गए ऐसे। तो ये भी हम नया डालेंगे इसमें। और इसका जो अपर आर्म का जो बॉल जॉइंट है ये पूरा लूज हो गया है, तो पूरा ढीला हो गया है। तो इसमें ये एक ही खराब हुआ है और बाकी सब टाइट है, एकदम फिट है। हम जो खराब हुआ है, जो अर्जेंट है वो ही डालेंगे, बाकी सब तो एकदम फिट है बॉल जॉइंट, ये हिल नहीं रहे। अपर का एक और लोअर के दोनों ठीक है। तो अभी हम अपर का एक बॉल जॉइंट डालेंगे और बाकी बुशिंग इसमें न्यू इंस्टॉल करेंगे। और ये जो बैलेंस रॉड होता है सामने का स्टेबलाइजर, तो इसकी क्लैम्प टूट गई इधर की, अभी आपको दिखाएंगे। इधर की क्लैम्प भी टूट गई थी, तो उससे टायर आगे पीछे हो रहा था। इधर की ठीक थी, इधर की टूट गई थी। तो बूस्ट जैसा का वैसा ही इसमें, तो वो क्लैम्प भी हम उसमें नए वाली फिट करेंगे अभी। ये रही क्लैम्प टेंशन रॉड की, ये जो टूट गई है, तो ये भी हम इसमें नए वाली फिट करेंगे। तो इसका हम स्टीयरिंग का जो रैक एंड है, इसका रैक एंड लूज हो गया है। रैक एंड हम नया वाला इसमें फिट करेंगे न्यू। और जो एंड होता है, एंड जो होता है ना, ये भी हम इसमें चेक करेंगे और नया वाला डाल देंगे। अगर ख़राब रहेगा तो चेक करके डालेंगे। और इसका सॉकअप भी खोलेंगे, लोअर आर्म भी खोलेंगे, सॉकअप भी चेक करेंगे। तो सॉकअप अगर ख़राब रहेंगे तो डालेंगे, नहीं तो फिर उसी को फिट करेंगे। तो अब हमारी ये बोलेरो की बुशिंग कंप्लीट होके आ गई है लेथ मशीन से। ये हमने वॉल्कन की बुशिंग डाली इसके अंदर, जो कि अच्छी सर्विस दे रही है। सभी कैसी भी हमने प्रेस करके डाली है बुशिंग नई वाली। और ये रहे पुरानी बुश, जो कि बहुत खराब कंडीशन हो गई थी बुशिंग की, खुल गए थे बुश। गाड़ी में टायर बहुत दबा रही थी, आधे से ज़्यादा दबा रही थी टायर। हमने बुशिंग तो पूरी कर ली है। और इसके जो स्टॉपर है, बफर ये वाले, ये भी हम इसमें न्यू डालेंगे। ये वाले एक कैची में फिट कर दी है, एक कैची में फिट करेंगे, ये वाले इसमें नए वाले फिट करेंगे। और इसका जो एक बॉल जॉइंट है अपर वाला, ये एक फिट है, एक नया डालेंगे टेल ब्रश का। टेल ब्रश का हम इसमें नया डालेंगे एक साइड का। और सॉकअप हमने चेक किया, सॉकअप तो एकदम ठीक है, टाइट एकदम सॉकअप। और इसके सॉकअप ऐसे ही रहते हैं एकदम टाइट, तो सॉकअप तो ओके एकदम। और अभी हम इसको करेंगे फिटिंग गाड़ी में। ब्रेक पैड भी ओके है, तो अभी हम गाड़ी को करते हैं कंप्लीट, ठीक है। तो अब हम ये टेल ब्रश का रैकिंग डाल रहे हैं न्यू बोलेरो प्लस में। और ये स्टेबलाइजर जो है, ये भी टेल ब्रश का डालेंगे।
तो अब हमारी बोलेरो हो गई कंप्लीट और हमने उसकी डिलीवर कर दी। मजा आ गया गाड़ी चलाने में।